हाय डियर्स, मैं हूँ मंजू और आप देख रहे हैं मेरा चैनल केरला रसोई इन हिंदी। आज मैं आपके लिए लेकर आए हैं अदरक की कैंडी। ये बनाने के लिए बहुत ईजी है। अभी मौसम ठंडा है, ये ठंडियों में आपका खांसी जुकाम ऐसा आने का चांस है। इससे बचाने के लिए एक अच्छा तरीका है ये जिंजर कैंडी। ये बहुत ईजी है बनाने के लिए। आपका हेल्थ के लिए इतना यूज़फुल भी है। चलिए चलते हैं हम वीडियो में। मैं इधर 100 ग्राम अदरक को साफ करके रखा है। 100 ग्राम अदरक का जगह में हमें चाहिए 200 ग्राम चीनी और अदरक का छिलका निकाल के ऐसे छोटा छोटा पीस काट दीजिए। आपको चाहिए तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। मैं इधर ही पतला सा काट के मिक्सी में डाल के थोड़ा सा पेस्ट कर रहा है। इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालना, ऐसे ही पूरा पेस्ट करना है। ये कद्दूकस करने से वो भी ठीक रहेगा। मैं इधर मिक्सी में पेस्ट बनाया। और 200 ग्राम चीनी है। 100 ग्राम अदरक के लिए 200 ग्राम चीनी। इसी में आधा ग्लास के लिए पानी डाल दीजिए, फिर तब तक चीनी मेल्ट हो जाएगा। चीनी ऐसे इतना मेल्ट हो गया, इसी टाइम हम जो पहले पेस्ट बना के रखा था अदरक का वो इसमें डालना है। फिर इसको मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के टाइम अगर अदरक पीसने का टाइम थोड़ा थोड़ा मोटा पीसेस है तो हमें निकाल सकते हैं, क्योंकि इतना बड़ा पीसेस हम कैंडी बनाने से वो ज़्यादा आपका फीका लगेगा। इसलिए जो बड़ा पीसेस ऐसे ऐसे हिलाने का टाइम बड़ा पीसेस मिलने से इसको निकाल दीजिए। वो हम चाय बनाने के टाइम यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा दरदरा पीसेस वो कोई बात नहीं। देखिए अभी इतना मोटा पीस एक मिला, वो हमें निकाल दिया। इसके बाद इसको स्टोव सिम में ही रखना, ज़्यादा फ्लेम नहीं करना और इसको हिलाते रहिए। ये चाशनी अच्छे से बनना है। अदरक इसका साथ साथ में पक जाएगा। चीनी चाशनी भी होना है। पूरा आपका 5 मिनट का टाइम लगेगा, तब तक ये रेडी हो जाएगा। मैं इससे पहले एक बर्तन को रेडी कर रहे ताकि इसको डालने के लिए एक प्लेट में मैं इधर एक थोड़ा सा तेल डाल के इसको पहले रेडी करके रख दिया। अभी हमारा चाशनी रेडी होने वाला है। अदरक भी अच्छे से पक गया, इसका कलर भी चेंज हो गया। इसी टाइम में अभी डाल रहे थोड़ा सा इलायची का पाउडर, थोड़ा फ्लेवर के लिए, और साथ में थोड़ा काला मिर्ची भी डाल दिया, वो थोड़ा टेस्ट के लिए। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अभी देखिए अभी हमारा चीनी चाशनी रेडी हो गया और अदरक भी पक गया, कलर भी चेंज हो गया। अभी अच्छा खुशबू भी आने लगा। इसी तरह ऐसे हाथ में ऐसे देखिए अभी ये अच्छे से चाशनी रेडी है, एकदम टाइट हो गया। इसी टाइम स्टोव ऑफ कर दीजिए और जो पहले हम रेडी करके रखा था वो प्लेट में डाल दीजिए। फिर बस ऐसे बराबर कर लीजिए। अभी पूरा प्लेट में हम फैला दिया इसको और अच्छे से बराबर कर लिया। और ये 15 मिनट के बाद एक चाकू से इसको काटना है। ज़्यादा टाइट होने से फिर इसको काटना भी, प्लेट से निकालना भी मुश्किल होगा। फिर 10-15 मिनट के बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, तभी इसको ऐसे एक चाकू से ऐसे एक निशान देना है। बाद में ऐसे नहीं है तो तोड़ना इसको मुश्किल होगा। ऐसे लाइन लाइन काट दिया, क्रॉस भी कर लिया। अभी भी ये थोड़ा गर्म है। फिर 2-3 घंटे के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा, तभी हमें आराम से प्लेट से निकाल सकते हैं, एक एक करके तोड़ के। अभी 2 घंटे के बाद एकदम ठंडा हो गया। अभी ऐसे एक एक चॉकलेट जैसे हमें निकाल सकते हैं। हमारा
जिंजर का कैंडी रेडी हो गया। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और आपका कमेंट में दीजिएगा। अगर आप कोई नया मेरा चैनल में आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर अगले रेसिपी के साथ फिर से मिलते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग।